बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अली इकबाल फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ प्रॉपर्टी कंपेनियंस। आज जो चीज़ हम आपके साथ डिस्कस करना चाह रहे हैं वो बहरिया टाउन में 5 मरला की आइडियल लोकेशंस हैं। तो इसमें मैं 2 से 3 ब्लॉक आपके साथ डिस्कस करूंगा आइडियल लोकेशन के लिहाज से। तो सबसे पहले मैं जो ब्लॉक आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है जिनाब ब्लॉक। जिनाब ब्लॉक सेक्टर ई में लोकेटेड है, बिल्कुल मेन बुलीवार्ड से इसकी अप्रोच है क्लॉक टावर से। और इसमें सबसे पहले जो हम कटिंग की बात करें तो इसमें 3 टाइप की कटिंग है, 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल। आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो सिर्फ है 5 मरला। तो 5 मरला की सबसे पहले प्राइस रेंज की बात कर लें तो इसकी प्राइस 58 लाख से शुरू हो जाती है और मैक्सिमम 78 लाख तक वेरी करती है। तो इस ब्लॉक में कंस्ट्रक्शन वर्क बहुत ज़्यादा है। तो इस ब्लॉक में लोग घर बना के बहरिया टाउन की लोकेलिटी को एंजॉय कर रहे हैं। इसमें जो ब्रांड न्यू घर की प्राइस रेंज है वो 1,35 लाख से 1,40 लाख तक वेरी करती है। इसमें बिल्डर्स हजरात बिल्डर लोकेशन पे प्लॉट परचेज़ करके घर बना के उसे इजीली सेल आउट कर देते हैं, जो कि अब मैंने प्राइस रेंज आपके साथ डिस्कस कर दी है। और इसके साथ मज़ीद बहरिया ने इस ब्लॉक को एक्सटेंड करते हुए जिना एक्सटेंशन लॉन्च की है, जो कि कुछ माह पहले बहरिया ने इंस्टॉलमेंट पे लॉन्च की थी, बट अब वो लमसम पेमेंट पे है। इसमें हमें मिनिमम जो प्लॉट है वो 52 लाख से स्टार्ट हो जाता है और ऑनवर्ड्स तकरीबन कोई 62 लाख तक यहाँ पे प्लॉट जाता है एज़ पर लोकेशन। इसमें फेसिंग पार्क भी आपको मिल जाएगा, कॉर्नर भी मिल जाएगा। तो वो जो कैटेगरी के प्लॉट हैं वो आपको मैक्सिमम लोकेशन मैक्सिमम प्राइस पे मिलेंगे और जो जनरल प्लॉट है वो आपको मिनिमम प्राइस में मिल देंगे। इसमें जो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि सारे ओपन फॉर्म्स हैं। ओपन फॉर्म्स मीन कि आप ये किसी भी पर्सन के नाम पे ट्रांसफ़र नहीं है। जो भी पर्सन इसको अपने नाम पे ट्रांसफ़र करेगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट करेगा, जो कि बहरिया की ट्रांसफ़र फ़ीस 78,000 है, वो पे नहीं करनी पड़ेगी। इसी के साथ साथ अगर हम इसकी फैसिलिटीज़ के बारे में अगर डिस्कस करें तो इस ब्लॉक के अंदर अपना एक पार्क भी है और उसके साथ अपनी मस्जिद भी है। और उसके बाद अगर हम इसकी कमर्शियल मार्केट की बात की जाए तो कमर्शियल मार्केट इसकी वॉकिंग डिस्टेंस पे है, जैसे कि अल फतेह स्टोर है, ठीक है, और जो कि फ्यूचर में यहाँ पे मॉल्स वगैरह बनने जा रहे हैं वो इस ब्लॉक की वॉकिंग डिस्टेंस पे है। तो मज़ीद अगर मैं आपके साथ दूसरी ऑप्शन को शेयर करूं तो वो है शेरशाह एक्सटेंशन। शेरशाह एक्सटेंशन बिल्कुल मेन बुलीवार्ड पे एफिल टावर वाले रोड पे मेन बुलीवार्ड पे लोकेटेड है। अगर मैं सबसे पहले इसकी मैं एक्टिविटीज़ की बात कर लूँ कमर्शियल्स की, तो इसमें वॉकिंग डिस्टेंस पे बहरिया का मार्ट बनने जा रहा है, उसके साथ फिलिंग स्टेशन है, उसके साथ SK99 मॉल बन रहा है, जैस्मिन ग्रैंड मॉल बन रहा है, एफिल टावर है। और इसमें सबसे आइडियल बात यह है कि ये जो मेन बुलीवार्ड है 150 फीट आज़म भट्टी एवेन्यू, ये बिल्कुल फ्यूचर में इंशाल्लाह ताला भट्टा रिमूव होके ये मुल्तान रोड को कनेक्टेड होगी और यहीं से हमें रिंग रोड का इंटरचेंज भी मिल जाएगा। तो ये फ्यूचर में इंशाल्लाह ताला बहुत ही आइडियल लोकेशन होने वाली है और इसकी वजह से इस ब्लॉक में प्राइस रेंज में भी इंशाल्लाह ताला काफ़ी जंप आएगा। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको जो शेरशाह ब्लॉक है उसमें अगर हम कैटेगरी की बात कर लें तो इसमें 3 टाइप के प्लॉट्स हैं, 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल। तो आज हम सिर्फ जो डिस्कस करें वो सिर्फ 5 मरला को डिस्कस करें। तो इसमें जो 5 मरला की प्राइस रेंज है वो मिनिमम 58 लाख से स्टार्ट हो जाती है, ऑनवर्ड्स जाती है 58 लाख से स्टार्ट हो जाती है और वेरी करती है मैक्सिमम कोई 67 लाख तक। और इसमें जो है कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट हो गया बड़ी तेज़ी से। इसमें जो है कि लोग जो जिनका बजट 1 करोड़ 10-15 लाख तक है वो इजीली यहाँ पे प्लॉट परचेज़ करके अपना घर बना के इस लोकेलिटी को एंजॉय कर रहे हैं। और इसके साथ जैसे जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया है कि इसकी जो लोकेशन है वो बहुत आइडियल है, वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी। तो इसमें मिनिमम जो बंदा 1 करोड़ के अंदर एक अच्छी लोकेलिटी को एंजॉय करना चाह रहा है कि वॉकिंग डिस्टेंस पे से मार्केट भी मिल जाए, वॉकिंग डिस्टेंस पे मार्केट भी मिल जाए, मस्जिद भी मिल जाए, तो वो सारी चीज़ें इस ब्लॉक में मौजूद हैं। और सबसे बड़ी बात कि जब आपको पता है कि कोई भी इवेंट होता है एफिल टावर पे, कोई भी फायरवर्क्स है या कोई भी इवेंट है, तो वो आप अपने घर की छत से आराम से अपने घर से ही उस इवेंट को एंजॉय कर सकते हैं, ना कि आपको कहीं से ट्रैवल करके आना पड़ेगा। तो ये दूसरी लोकेशन आइडियल लोकेशन मैंने आपके साथ शेयर कर दी, जो कि मिनिमम कोई 58 से 66-67 तक प्लॉट
की प्राइस वेरी करती है। और अब हम साथ ही साथ तीसरी ऑप्शन को डिस्कस करेंगे, वो है गजनवी एक्सटेंशन। इसमें बड़ी आइडियल लोकेशन है, बड़ी इकोनॉमिकल प्राइस है। गजनवी एक्सटेंशन जैसे ही हम सेक्टर एफ का गजनवी ब्लॉक का स्कूल एंड करते हैं तो मेन बुलीवार्ड के साथ ही बैक साइड पे गजनवी एक्सटेंशन है। इसकी सराउंडिंग में कोई भी विलेज नहीं है, इसकी सराउंडिंग में सुई गैस सोसाइटी है, जो कि आपके इन आउट के लिए भी आप बिल्कुल अड्डा प्लॉट से जाती उमरा से इसका इन आउट भी ले सकते हैं। और इस ब्लॉक में पोजेसन अवेलेबल है, 4 से 5 घर स्टार्ट हो गए हैं, घर बन रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे मिनिमम जो प्राइस रेंज है 5 मरला की वो 40 लाख से शुरू हो जाती है और 45 से 48 लाख रुपए तक वेरी करती है। जो लोग 1 करोड़ के अंदर अंदर अपना घर बनाना चाह रहे हैं, ये उनके लिए बहुत ही आइडियल लोकेशन है। और फ्यूचर में इंशाल्लाह ताला इसके रेट भी जंप करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम आपको इसके कोई 6 से 8 माह पहले की अगर इसके मैं मार्केट प्राइस इसको बता दूं तो 6 से 8 माह पहले की इसके जो मार्केट प्राइस थी वो 35 से 40 के बिटवीन थी। और आज जो 6 से 8 माह के बाद इसकी जो प्राइस रेंज है वो 40 से 45 के बिटवीन, मैक्सिमम 48 तक भी कोई प्लॉट अगर कोई कॉर्नर है या फेसिंग पार्क है तो वो 48 तक भी वेरी करता है। तो इसमें जो पर्सन 1 करोड़ से नीचे नीचे के बजट में अपना बेहतरीन अच्छी लोकेलिटी में घर बनाना चाह रहा है, बहरिया टाउन के इन्वायरमेंट को एंजॉय करना चाह रहा है, तो उसके लिए गजनवी एक्सटेंशन एक आइडियल अपॉर्चुनिटी है, एक आइडियल लोकेशन है कि वो गजनवी एक्सटेंशन में प्लॉट परचेज़ करे। वो अंडर 1 करोड़ के अंदर अंदर उसका एक अच्छा घर बन जाएगा और वो बहरिया टाउन की लोकेलिटी को एंजॉय करेगा। और अगर हम इसकी सराउंडिंग्स की बात कर लें, इसकी कमर्शियल मार्केट की बात करें तो इसकी सराउंडिंग में फूड कोर्ट आता है बहरिया का सिनेगोड सिनेमा आता है, उसके साथ 5 मरला की सारे कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो कि फ्यूचर में सारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ बन जाएगी। और इसमें सबसे बड़ी बात कि इस ब्लॉक की अपनी मस्जिद है जो कि एक्टिव है, 5 वक्त की नमाज अदा की जाती है। और जो लोग इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिहाज से प्लॉट बाई करना चाह रहे हैं उनके लिए भी ये आइडियल लोकेशन है। जैसे कि हम पहले लोगों को इस बजट में सजेस्ट करते थे कि आप बहरिया टाउन बहरिया ऑर्चर्ड में प्लॉट परचेज़ करके इन्वेस्टमेंट कर लें या अपना घर बना लें। उन लोगों के लिए ये भी बड़ी आइडियल अपॉर्चुनिटी है कि जिन्होंने 1 साल 2 साल के टाइम पीरियड के लिए प्लॉट लेके होल्ड करना है, फिर उसको सेल आउट करना है, तो उस लिहाज से उनके लिए भी बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो मिनिमम बजट में प्लॉट परचेज़ करें और उसको मैक्सिमम बजट में बेचें। जैसे कि आपको मैंने अर्ज़ किया है कि इसकी 8 माह के अंदर अंदर 6 से 8 माह के अंदर अंदर 5 से 7 लाख रुपया प्लॉट्स में ऐड हुआ है। और ऐसे ही फ्यूचर में, क्योंकि अब सबसे लो बजट बहरिया में सबसे लो बजट ऑप्शन ही गजनवी ब्लॉक है, तो जैसे ही फ्यूचर में जैसे जैसे आपको पता है कि 5 वाला के ऑप्शंस बहरिया में कम है, तो जैसे ही आप फ्यूचर में इसको लोग एक्सटेंड करते जाएंगे तो इन ब्लॉक्स के भी रेट अप होने हैं। तो जो पर्सन इसमें इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो 40 से 42 लाख के अंदर प्लॉट परचेज़ करें, साल से 2 साल उसको वेट करें और उसको अच्छी प्राइस में बेचें। जी, तो अगर कोई बंदा इस ब्लॉक में अब किसी प्लॉट को लेके होल्ड करता है, मिसाल के तौर पर 45 से 42 लाख वाले प्लॉट को, तो वो 2 से ढाई साल के अंदर उस प्लॉट की ईजीली जो मार्केट होगी वो 55 से 60 के बिटवीन होगी। और जो आपको पता है कि इतने छोटे टाइम पीरियड में ये अच्छी ऑप्शन है कि आप इसको परचेज़ करें, प्लॉट को होल्ड करें और 2-2.5 साल के अंदर इसमें अच्छा गेन हासिल करें। तो जी व्यूवर्स, आज मैं जो तीनों लोकेशन आपके साथ डिस्कस की हैं उसमें से वो तीनों ही इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से बहुत बेहतर हैं। और जिन पर्सन हजरात का बजट लो है, मैंने आपको बताया कि अंडर करोड़ वो अपना घर बनाना चाह रहे हैं, उनके लिए गजनवी एक्सटेंशन आइडियल है। जो अच्छे पैसों में घर बनाना चाह रहे हैं, मिसाल के तौर पर 1 करोड़ 1.25 करोड़ के अंदर अंदर, तो उनके लिए जिनाब ब्लॉक और शेरशाह एक्सटेंशन बहुत आइडियल अपॉर्चुनिटी है कि वो इसमें इन्वेस्ट करें। और इन ब्लॉक्स में अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो साल से 2 साल के अंदर अंदर आपको बहुत अच्छा गेन भी मिल सकता है। अगर मैं आपके साथ शेरशाह एक्सटेंशन की बात करूं तो आज से 6 साल पहले की प्राइस की अगर बात करूं तो ये 45 लाख से लेकर मैक्सिमम 55 से 58 लाख रुपए इसकी प्राइस रेंज थी। एक साल पहले की आपको बात कर रहा हूँ। और अगर आप 1 साल बाद की बात करें, आज की करंट मार्केट वैल्यू की बात करें, तो अब शेरशाह एक्सटेंशन में 58 से प्लॉट स्टार्ट होता है।
58 से प्लॉट स्टार्ट होता है और मैक्सिमम ये 68 तक जा रहा है प्लॉट। और इसी के साथ साथ अगर हम जिनाह ब्लॉक की मार्केट की बात करें तो जिनाह ब्लॉक में अगर हम 1 साल पहले की बात कर लें तो 48 में हमें बाउंड्री की सराउंडिंग में प्लॉट मिल जाता था। ये कह लें कि 48 से प्लॉट स्टार्ट हो जाता था और नेक्स्ट जो जाता था वो 65 तक मैक्सिमम प्लॉट जाता था। और अगर आज की हम करंट वैल्यू की बात कर लें तो वो 58 में हमें ओल्ड लोकेशन का प्लॉट शुरू होता है, बाउंड्री या बाउंड्री सेट के जो ओल्ड लोकेशन है जो रिंग रोड के अंदर आ जाती हैं या किसी विलेज के साथ हैं, तो वो 58 से प्लॉट वो स्टार्ट होता है और जो उसकी प्राइस वेरी करती हैं वो 78 तक वेरी करती हैं। तो वो 1 साल के अंदर अंदर इन ब्लॉक्स में काफ़ी गेन आया। तो सबसे जो मेजर बात है इन ब्लॉक्स की कि इन ब्लॉक में कंस्ट्रक्शन वर्क बहुत ज़्यादा हो रहा है। जो भी लोग प्लॉट लेके वो अपने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर रहे हैं और जैसा कि आपको आइडिया है कि जिस ब्लॉक में जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन ज़्यादा होती जाती है वो उस ब्लॉक की जो प्राइस रेंज है वो जो प्राइस रेंज है वो बढ़ती चली जाती है। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि जो लोग अंडर 6 मिलियन या 6 मिलियन के बिटवीन प्लॉट परचेज़ करना चाह रहे हैं वो शेरशाह एक्सटेंशन को अप्रोच करें। और जो अंडर 4 मिलियन या अंडर 4.5 मिलियन जो स्पेंड करना चाह रहे हैं वो गजनवी एक्सटेंशन में स्पेंड कर लें, जो कि फ्यूचर में 2 से 2.5 साल के बिटवीन बहुत अच्छा मिनिमम 1 मिलियन का इन ब्लॉक्स के अंदर हमें जो है वो गेन मिल सकता है, शेरशाह एक्सटेंशन के अंदर भी और गजनवी एक्सटेंशन के अंदर भी। तो जी व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की डिटेल जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा था डिटेल में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में जो भी बहरिया के रिलेटेड वीडियोस अपडेट्स आएँ वो आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह हाफ़िज़। Subscribe to our channel and press the bell icon for the latest updates.